अरे सिर्फ मेरा दिल थोड़ी तोड़ा तुमने, तेरे तो पता नहीं कहाँ कहाँ चले थे खाते। और आजकल अकेला रहना पसंद है मुझे। हम यारो दोस्तों से मिलने भी नहीं जाते। यहाँ तक इस जगह तक आ जा आंसू, पर आंखों के बाहर भी नहीं आते। तू तो रोज करे सिंगार, नहीं नहीं तेरी जान कसम हम अपने बाल भी नहीं बांधते। जाए पाछे मन्ना कदे मेरे बाल भी बाहे ना, तू राजी हो के गल इब भी